وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. السلام علیکم ایوری ون. وعلیکم السلام. شوڈ وی اسٹارٹ اور لیکچر؟ یس میم. اوکے آئی ہوپ یو آر ڈوئنگ ویل. سو اور ٹور آف اسپیچ لیٹس کم ٹو دی ڈیفینیشن. ادر دین دی آرڈینری وے In literature and writing, a given figure of speech is the use of any there are some I think net issues, I guess. Now you guys are hearing me? Yes, ma'am, but yes, not ma'am. Clearly. Yes, so ma'am. There are some net issues, so you have to bear. Okay. What are figure of speech? The writer says, figure of speech are kind of literary devices that a writer uses in his poetry just to give amusement to the readers or entertainment. Let's come to the topic. Writer kehta hai ki dekho, figure of speech ek aise ہمارے پاس کچھ اسپیچز ہیں, کچھ ایسے ورڈز ہیں جو ہم اس کو اس طرح پہ استعمال کریں گے اپنی نارمل رائٹنگ میں کہ ہماری رائٹنگ بہت خاص بن جائے گی. دین دا آرڈینری وے کہ ان لٹریچر رائٹنگ اگر فگر آف اسپیچ از دا یوز آف اینی آف دا ورائٹی آف دا ٹیکنیکس ٹو گیو این آگزلری میننگ آئیڈیا اور فیلنگس. ہی از سینگ دیٹ وی ہیو ٹو کائنڈ آف پیس آف رائٹنگ. اف فار ایگزامپل اف یو ہیو اے پروز ان فرنٹ آف اس اینڈ ادر دین از دا پوئٹری, کہتا ہے کہ دیکھو جب ہمارے پاس پروز ہوتا ہے تو ایک ہی بات ہے اس کو ہم اس طرح سے. آر یو گائز آر ہیئرنگ می؟ یس. آر یو گائز آر ہیئرنگ می؟ یس میم. اوکے یس میم. کہتا ہے دیکھو ایک عام سی رائٹنگ ہے, فار ایگزامپل ایک ایسے لکھا ہوا ہے, تو اسی کو اگر ہم اس میں کچھ ٹیکنیکس ایڈ کر دیں, کچھ چیزیں ایڈ کر دیں, کچھ ایسے ایلیمنٹس ایڈ کر دیں, کچھ ایسے ویز ایڈ کر دیں کہ وہ بہت یونیک بن جائے, ہم ان ٹیکنیکس کو, ہم ان چیزوں کو فگر آف اسپیچ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, کہتے ہیں نارملی ہم فگر آف اسپیچ, نیکسٹ لائن ہم پہلے جب ہم اس طرح کا کچھ بھی عمل کرتے ہیں تو موسٹلی ایک پرابلم یہ آ جاتا ہے ہمارے پاس, ہماری ایک نارمل رائٹنگ ایک آرڈنری ون تو ایک ان آرڈنری ایکسٹرا آرڈنری پیس آف رائٹنگ ضرور بن جاتی ہے, ایک امیزنگ سی بن جاتی ہے جس میں فن ہوتا ہے, انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے, کبھی کبھی سٹائر ہوتا ہے, کبھی کبھی لوگوں پہ بڑا پنچنگ پوائنٹ تنقید کر دیتا ہے پوئٹ. پر اس کا تھوڑا سا ایشو یہ ہو جاتا ہے ہمارے پاس کہ اس کا اصل مطلب کہیں کھو جاتا ہے, آگے ایگزیجریشن میں جاتے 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 کچھ اور ہی چیزیں بن جاتی ہیں. اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ پوئٹری کا کبھی ایک مطلب نہیں ہوتا, ہر بندہ اپنے حساب سے پوئٹری کو جس طرح دیکھ رہا ہے پوئٹری اسی طرح ہے, کیونکہ اس کا ایک مطلب کبھی بھی نہیں نکلتا, وہ اپنی لٹری میننگ سے ہٹ جاتا ہے. اب بیسیکلی ہمارا جو مقصد ہے فگر آف اسپیچ کا وہ کیا ہوتا ہے, فگر آف اسپیچ پہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ پوئٹ کو ایک ریڈر اٹینشن چاہیے ہوتی ہے. اٹینشن ایک ہمیشہ ایک رائٹر کو ایک ریڈر اٹینشن چاہیے ہوتی ہے کہ جب میں پوئٹری لکھوں یا سارٹ آف اینی کائنڈ آف پیسز اف آئی ایم رائٹنگ تو ریڈر سوچے اس کے بارے میں, ریڈر بولے کہ یہ کیا ہے, کبھی نیگیٹو اور کبھی پوزیٹو. اگر ریڈر نیگیٹو بھی کمنٹ کر رہا ہے, نیگیٹو بھی کرٹیسزم کر رہا ہے, تو ایٹ لیسٹ رائٹر کی ریٹنگ ہو رہی ہے. اگر دو لوگ بات کر رہے کہ یہ اس نے ٹھیک نہیں کیا, یہ اس نے ٹھیک نہیں کیا, کہتا اچھا میں جا کے ذرا گوگل کرتا ہوں کہ اس نے کیا غلط کر, کیا ہو رہا ہے, رائٹر کی ریٹنگ بڑھ رہی ہے اس طرح, نیگیٹو اور پوزیٹیو. تو نارملی فگر آف اسپیچز یوز اس لیے کیے جاتے ہیں تاکہ ہمیں اٹینشن ملے اپنے کام میں, لوگ اس کو پڑھے. جب ہم نارمل رائٹنگ کرتے ہیں نا, اگر عام سی بات کر رہی ہوں, دس از اے گارڈن ہیوی اور واکنگ ہیئر اینڈ دیئر, اس میں مزہ نہیں آتا ہے. لوگ کہتے ہیں عام سی تو بات ہے, اس میں ہم کیا اس کو اٹینشن دیں, کیا تنقید کریں, کیا باتیں کریں. لیکن اگر یہی چیز پوئٹک ڈیوائسز پوئٹری میں ڈال دی جائے اور کہہ دیا دیز آر دا گراس آف دس skies, اس طرح کوئی چیزیں ایڈ کر دی جائیں, تو کیا ہے ریڈر دو منٹ بیٹھ کے سوچے گا, ایٹ لیسٹ
कभी उसको कुछ अच्छा लगेगा तो हंसेगा पोएट्री पढ़ता पढ़ता, कभी उसको बुरा लगेगा तो उसका फेस एक्सप्रेशन बनेंगे, कभी कभी इंसानों पे सटायर हो जाएगा तो एक बार ये तो इसने गलत कर दिया, जरा मैं इस पे तनकीद करता हूँ, मैं लिखता हूँ, ये क्या मिल रहा है, उसको अटेंशन मिल रहा है। और यही चीजें एक पोइट एक राइटर को हमेशा चाहिए होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक छोटी सी एग्जाम्पल दूं, तो अगर मैं आप लोगों से ये कहती हूँ, अपना इंट्रोडक्शन ले लेती हूँ, मैंने नहीं दिया स्टार्ट में, मैंने कहा चलो एग्जाम्पल सही, तो इंट्रोडक्शन अगर मैं आपको इस तरह दे दूं, हे गाइस आई एम जवेरिया अशरफ, आई डिड माय बीएससी विद डबल मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स एंड आफ्टर दैट आई डिड लिटरेचर इन मास्टर्स एंड देन पोजीशन देयर, कितनी आम सी बात है ये, तो बड़ी आम सी बात है। उन्होंने कहा अच्छा चलो ठीक है, एक बंदे को ये इन द फॉर्म ऑफ मैंने प्रोज दे दिया, अगर मैं इसी बात में कुछ ऐसी डिवाइसेस मिला दूं, कुछ इस तरह टेक्निक में इस चीज को यूज करूं, अब मैंने सिंपल सी बातें की हैं, सबने कहा होगा सोचा होगा कि इट्स ओके, नॉर्मल सी बातें हैं, नॉर्मल सी चीजें हैं, इसमें इतना इतना इंपॉर्टेंट बात नहीं है, यहाँ हजारों लोग फिर रहे हैं, मैथ्स किया है, फिर इंग्लिश लिटरेचर किया, अगर मैं ये बोलूं उनको, फॉर एग्जाम्पल मैं इन द फॉर्म ऑफ पोएट्री लेती हूँ अगर, तो मैं बोलती हूँ आई एम अ, हे गाइस आई एम अ डॉटर ऑफ मैथ्स एंड लिटरेचर गेव मी क्राउन ऑफ पोएट्री, बात में थोड़ा सा चेंज आ रहा है, आई एम अ डॉटर ऑफ मैथ्स, इसका मतलब ओ बंदा एक मिनट सोचेगा कि मैथ्स की डॉक्टर कैसे हो सकती है ये लड़की, इट मींस टू से दैट कि मैं बड़े सालों मैथ्स के साथ कनेक्टेड, हैव अ वेरी गुड रिलेशनशिप विद दैट, ठीक है इसका मतलब ये। अब मैंने इसी बात को अपने नॉर्मल से इंट्रोडक्शन को पोएट्री में डाल दिया, अब फिर मैंने बोला लिटरेचर गेव मी अ क्राउन ऑफ पोजीशंस, कि मेरे पास चारों सेमेस्टर में पोजीशंस थी, आई एम अ पोजीशन होल्डर, इस बात में भी मैंने अजीब तरीके से इस्तेमाल किए, इसमें मैंने एंटीथीसिस भी इस्तेमाल किया, इसमें मैंने पर्सोनिफिकेशन भी इस्तेमाल की है, इसमें मैंने और भी चीजें इस्तेमाल की है, तो क्या हो गया इसमें एक रिदम आ गया, बंदा खड़ा हो जाएगा, एक रुक जाओ वो सोचेगा अच्छा ऐसा है, वेरी नाइस, अब वो सोचेगा, बात दोनों मैंने एक कर दी है। ऑफ योर माइक्स स्टूडेंट्स, यू शुड ऑफ योर माइक्स, द स्टूडेंट्स हुज माइक्स आर ऑन प्लीज ऑफ योर माइक्स, इट्स डिस्टर्बिंग, कंटिन्यू आवर लेक्चर। तो ये होता है असल मकसद फिगर ऑफ स्पीच को, क्योंकि प्रोज में इतना टेंशन नहीं मिल पाता है राइटर को, तो वो फिर ये फिगर ऑफ स्पीच यूज करता है। तो फिगर ऑफ स्पीच क्या है, कहते तो देखो मैंने ये तो कह दिया है कि हमारे पास ऐसे बहुत सारी टेक्निक्स है जिनको यूज करके हम एक आम सी बात को पोएट्री में ढाल देते हैं कि वो हमारी रीडर अटेंशन ले लेता है। कहते हैं देखो इतनी भी ये कोई बड़ी बात नहीं है कि आप लोग घबरा जाए, फिगर ऑफ स्पीच का नाम ही सुनते कि ऐसी कौन सी टेक्निक है, तो देखो पोएट्री में चार ही बातें हैं, या तो हुसन की तारीफ कर देगा, या किसी पे सटायर कर देगा, या वो अपनी बात कर देगा, या किसी उतार चढ़ाव की बात कर देगा, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं है ना, यही चीजें हो सकती हैं। कहते हैं फिर अब जो इसको ये कहते हैं दोज बेस्ड ऑन एसोसिएशन, अब ये उन्होंने चार पॉइंट्स दिए हुए हैं कि उनकी क्लासिफिकेशन किस तरह की है, उन्होंने क्लासिफिकेशन में वो जाता है, वो कहता है देखो कुछ ऐसी होंगी दोज बेस्ड ऑन कंट्रास्ट, कहते कुछ ऐसी होंगी कि एक चीज को दूसरी चीज से मुख्तलिफ शो कराने के लिए इस्तेमाल की जाएंगी हमारे पास फिगर ऑफ स्पीचेस, और उनको हम एक कैटेगरी में रख देते हैं। फिर कहते हैं कुछ ऐसी होंगी दोज बेस्ड ऑन रिजेम्बलेंस, कि एक चीज को दूसरी चीज के साथ मुशाबहत देने के लिए कुछ टेक्निक्स इस्तेमाल की जाएंगी, उनमें आ जाता है हमारे पास सिमिली मेटाफर पर्सोनिफिकेशन एपोस्ट्रोफी हाइपरबोला, और जो हमने एक दूसरे से अलग करने के लिए रखी थी वो थी एंटीथीसिस एपिग्राम एंड ऑक्सीमोरोन। फिर कहते हैं कुछ ऐसी होंगी, हम उसको नई कैटेगरी तीसरी कैटेगरी कहते हैं कि कुछ ऐसी होंगी कि मुशाबहत अपनी जो है मलकियत शो करेगी, अपने आप से जुड़ी चीजों के बारे में बातें करेगा, तो वो होगी हमारे पास एसोसिएशन कैटेगरी में। और फिर आगे जाओ तो कहते हैं दोज बेस्ड ऑन कंस्ट्रक्शन, कि जो पोएट्री हम राइट कर रहे हैं उसका उतार चढ़ाव क्या है, कहीं चीजें बेटर होती जाएंगी, कहीं चीजें खराब होती जाएंगी, तो कुछ चीजों को उनको शो करेगी, दिस इज ऑल अबाउट पोएट्री। कहता और कोई इतना बड़ा पहाड़ नहीं है, ये चीजें बस इतनी सी ही है, और ज्यादा इनको वो नहीं लेना कि पता नहीं क्या टेक्निक्स, कहता मकसद हमारा रीडर की अटेंशन लेना है, वो जिस तरह हम मर्जी ले, हम कभी कभी वल्गैरिटी पोइट कभी कभी वल्गैरिटी की तरफ भी चला जाता है जब वो देखता है कि उसको सिंपलिसिटी में अटेंशन नहीं मिल रही है, राइट। नेक्स्ट हम पहला अपना पढ़ते हैं कि जब रिजेम्बल किया जाता है, उसने कहा कि कुछ फिगर ऑफ स्पीचेस ऐसी हैं कि वो रिजेम्बल के लिए यूज की जाती है, उसमें सबसे पहला है सिमिली। सिमिली व्हाट इज सिमिली, सिमिली इज अ फिगर ऑफ स्पीच व्हिच कंपेयर्स टू अनलाइक थिंग्स बाय यूजिंग वर्ड लाइक और एज़। वो कहता है देखो
पोएट्री करते करते अगर कभी कभी पोएट ने ये कह दिया कि ये चीज उस जैसी है, पोएट अक्सर कह देते हैं लाइक देयर लवर्स आर जस्ट लाइक ए मून, लाइक द शाइनिंग स्टार्स, समटाइम्स पोएट बड़ा एग्जेजरेट कर देता है अपने लवर को, या अगर उसका लवर है नहीं तो नेचर को उससे कंपेयर कर देता है इंसान से, कहता है जब कभी ऐसा हो आपके साथ पोएट्री पढ़ते पढ़ते कि एक चीज को, एक ऐसी चीज जो दूसरी चीज से बहुत मुख्तलिफ है, अब एक इंसान है और एक नॉन लिविंग थिंग है, उनको वो कंपेयर करने की कोशिश कर रहा है विदाउट यूजिंग लाइक एंड एज, उन जैसा बना के जो कि कभी एक दूसरे जैसी हो ही नहीं सकती। वो कहता है ऐसी दो चीजें भी एक दूसरे जैसी नहीं हो सकती, उनको कंबाइन करेगा बाय द यूज ऑफ लाइक एंड एज, हम उसको बोलेंगे सिमिली। एग्जाम्पल देखते हैं, कहते हैं ही फाइट्स लाइक एन एज, ये एग्जाम्पल्स हाई एग्जैजरेशन में चली जाती है, हम इसको स्किप आउट करके नेक्स्ट देखते हैं, ही शाइन्स लाइक अ सन, ही शाइन्स लाइक अ सन, तो वो कहता है वो ऐसे चमकता है, प्लीज ऑफ योर माइक्स, काइंडली ऑफ योर माइक्स, वो ऐसे चमकता है जैसे सूरज चमकता है। अब भला बताओ सूरज का चमकना, इंसान का चमकना क्या मिल गए हैं? इंसान ज्यादा से ज्यादा क्या चमक जाता होगा, अच्छी क्रीम से इस्तेमाल कर लेता होगा, अच्छे फ्रूट्स खा लेता होगा, बस इतना ही चमक सकता है, उसमें से कोई रोशनियां नहीं निकल सकती। तो उसने दो ऐसी चीजों को मिला दिया जो मिल ही नहीं सकती कभी, बहुत ऑपोजिट है, बाय द यूज ऑफ लाइक एंड एज। ठीक है, नेक्स्ट है ही इज प्राउड एज अ पीकॉक। अब पीकॉक बड़ा प्राउडी बर्ड माना जाता है, बहुत ज्यादा प्राउडी बर्ड माना जाता है, तो उसने कह दिया लेकिन इंसान भी प्राउडी है, लेकिन उस जितना प्राउडी नहीं, उन दोनों की कैटेगरी बहुत डिफरेंट है, इंसान बदला लेगा, प्राउड में इंसान लड़ेगा, पीकॉक ऐसा नहीं करता, पीकॉक सिर्फ अपनी खूबसूरती पे प्राउड करता है, उसका इंसान की उस क्वालिटी से ही कोई मुकाबला नहीं। तो कहता ही इज प्राउड एज अ पीकॉक। अब वो कहता है सिमिली बस ये चीज है कि जब दो अनलाइक चीजों को आपस में जबरदस्ती जोड़ने की कोशिश करता है बाय द यूज ऑफ लाइक एंड एज, तो हम उसको बोलते हैं ये हमारे पास सिमिली है, राइट। तो नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ चल जाते हैं, हमारे पास कैटेगरीज थी रिजेम्बलेंस में, 1, 2, 3, 4, 5 कैटेगरीज हैं हमारे पास रिजेम्बलेंस में। दूसरी कैटेगरी कहते हैं ये बिल्कुल वैसे ही है, मेटाफर इज अ फिगर ऑफ स्पीच व्हिच कंपेयर टू अनलाइक थिंग्स विदाउट यूजिंग लाइक और एज। कहता मेटाफर भी बिल्कुल बिल्कुल वैसा है, दो चीजें जो बिल्कुल नहीं मिलती, जो मिल ही नहीं सकती, उन दो चीजों को उसने ऐसे जबरदस्ती जोड़ दिया। हाँ, लेकिन इस बार उसने ना लाइक यूज किया ना एज यूज किया। अब अगर पोएट डायरेक्ट तो मेरा तो महबूब है ही चांद, आई एम जस्ट लाइक मून, अगर वो ये भी बोल देता है तो इट मीन ना वो लाइक यूज कर रहा है ना वो एज यूज कर रहा है, इट्स अ हाइट ऑफ एग्जैजरेशन। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, द क्लासरूम वॉज इज जू, कहते हैं जो मेरी क्लासरूम है वो बिल्कुल जू की तरह है, जू है क्लासरूम को उसने डायरेक्ट जू बोला, उसने लाइक एज नहीं बोला। अगर लाइक और एज बोल देता तो शायद थोड़ा भरम रह जाता बच्चों का, लेकिन उसने लाइक एज नहीं बोला, उसने डायरेक्ट बोल दिया कि मेरा क्लासरूम जू है। अब ये देखो सटायर भी चला, पिंचिंग पॉइंट भी तो लग रहा है ना इससे, रीडर सोचेगा दो मिनट, रीडर को भी गुस्सा आ जाएगा कि इसने मुझे डायरेक्टली ऐसे बोल दिया है, रीडर तनकीद करेगा। तो उसने कहा कि ऐसी चीजें मेटाफर होती हैं, हम ऐसी सिमिली को मेटाफर बोल देंगे। और नेक्स्ट है माई टीचर इज अ ड्रैगन। अब देखो पता नहीं कितना गुस्सा था उसको अपनी टीचर पे, तो उसने कहा माई टीचर इज अ ड्रैगन, ना लाइक बोला ना एज बोला, लाइक एज बोलता तो शायद हम सोचते कि उसकी टीचर्स ही ऐसे होंगे। उसने कहा नहीं, माई टीचर इज अ ड्रैगन, डायरेक्ट उसने अटैक किया है। तो उसने कहा कि अच्छा ये है मेटाफर, कोई चीज जब दो अनलाइक चीजों, अब ड्रैगन और टीचर का वैसे तो कंपेरिजन कोई भी नहीं है, लेकिन ये उसका बड़ापन है कि उसने पता नहीं कैसे कंपेरिजन कर दिया। तो वो कहता है कि जब दो अनलाइक चीजों को मिलाया जाए और लाइक और एज यूज किया जाए तो वो हमारे पास सिमिली हो गया, और जब दो चीजों को मिलाया जाए और लाइक और एज नहीं यूज किया, उसने डायरेक्ट उससे मुशाबे दे दी चाहे अच्छी चाहे बुरी, तो वो हमारे पास मेटाफर हो गया। वो कहता है नेक्स्ट एक और रिजेम्बलेंस में चल रहा है सोनिफिकेशन। व्हाट इज कॉन्फिडेंट, इसका तो इससे कोई भी रिलेशन नहीं बन रहा बिल्कुल भी। Your question is wrong. Personification है. Personification is a figure of speech in which human characteristics are attributed to an abstract quality. Yes, yes, you are quite right. Time is money. बिल्कुल direct इसने comparison किया. You are quite right. Personification में आता है कि personification is a figure of speech in which human characteristics are attributed to an abstract quality, animals or inanimate objects. कहता है कि देखो कभी अगर ऐसा हो जाए कि वो ह्यूमन क्वालिटी को, ह्यूमन की जो क्वालिटी है, अब यहाँ भी वही कंपैरिजन है, सेम कंपैरिजन तो हो दो अनलाइक चीजों का,
ह्यूमन कहता है ह्यूमन की कोई खासियत हो जाए बुराई में या अच्छाई में, जो वो नॉन लिविंग थिंग को वो एट्रीब्यूट कर दे, वो ह्यूमन की क्वालिटी नॉन लिविंग थिंग्स को अवॉर्ड कर रहा है, तो वो कहता है इसका मतलब उसको पर्सोनिफिकेशन की कैटेगरी में हम रखेंगे। जैसे एग्जाम्पल है, माई अलार्म क्लॉक येल्स एट मी टू गेट आउट ऑफ मी अर्ली मॉर्निंग। अब वो कहता है कि मेरा जो अलार्म क्लॉक है वो मुझ पे चीखता है सुबह मुझे उठाने के लिए। बाकी सबको मेरी आवाज आ रही है या सिर्फ एक दो को नहीं आ रही? यस मैम, आ रही है। मैम आ रही है क्लियरली? सॉरी आई एम नॉट गेटिंग वॉइस। यस मैम आ रही है। यस मैम आवाज आ रही है, क्लियर आ रही है। फिर जिनकी नहीं आ रही तो मुझे लगता है फिर उनका नेट इशू होगा। चले हम कंटिन्यू करते हैं, अलग करे कि आप लोगों का नेट इशू ठीक हो जाए, मेरा भी अगर कोई प्रॉब्लम है। तो कहता है पर्सोनिफिकेशन, वो कहता है कि माय अलार्म क्लॉक येल्स एट मी टू गेट आउट ऑफ मी एवरी मॉर्निंग। कहता है सुबह सुबह मेरा अलार्म क्लॉक मुझ पे चीखता है मुझे सुबह उठाने के लिए। अब देखो चीखना जो है कोई अलार्म क्लॉक की नहीं है, अलार्म क्लॉक बजता है। अगर उसके लिए वो बजता वर्ड यूज करता है तो इट्स ओके, इट्स काइंड ऑफ अ प्रोज। तो लेकिन अगर वो उसके लिए यूज करे चीखना कभी भी उसकी क्वालिटी नहीं है। ह्यूमन क्वालिटी को उसने दे दिया है नॉन लिविंग थिंग को, इनएनिमेट थिंग को। तो कह रहे ये पर्सोनिफिकेशन में चला गया। लाइटिंग डांस अक्रॉस द स्काई, कहते हैं जो बिजलियां हैं वो नाचती हैं आसमान में। अब बिजली कैसे नाच सकती है? ये तो ह्यूमन का कैलिपर है जो करते हैं, लेकिन ये बिजली की क्वालिटी नहीं है। बिजली कड़कती है लेकिन उसने ह्यूमन क्वालिटी उसमें डाला ताकि एग्जेजरेशन आ सके। वो क्यों डाल रहा है ये सब, क्यों कर रहा है? ताकि एक बार रीडर सोचने पे मजबूर हो जाए, देखे। अगर कभी कभी उसको हंसी आ जाएगी रीडर को पढ़ते पढ़ते, और जो हंसी आ रही है इट्स अ काइंड ऑफ रिस्पॉन्स, इट्स अ काइंड ऑफ एन अटेंशन। आर यू गाइस आर हियरिंग मी? इन्फॉर्म करते रहिएगा, ये ना हो मैं बोलती रहूं और आप लोगों तक आवाज ना जाए। यस मैम, वी आर हियरिंग यू क्लियरली स्टिल। यस मैम, चलें स्टार्टअप लेते हैं। जैसे ही आवाज खराब हो तो आप टेक्स्ट कर दीजिएगा, आई विल स्टॉप। तो वो कहता है कि देखो लाइटिंग डांस करी। अब डांस की क्वालिटी को उसकी लाइटिंग के साथ अटैच कर दिया है। लाइटिंग क्वालिटी को जब उसने अटैच किया तो इट मींस कि वो ह्यूमन की क्वालिटी दे रहा है किसको, लाइट को। अब हर आईज आर नॉट स्माइलिंग एट अस, कहते हैं उसकी आंखें हम पे हंस नहीं रही हैं। अब आंखें कैसे हंस सकती हैं? आंखें तो सिर्फ देख सकती हैं, आंखों की क्वालिटी सिर्फ देखना है। अब कहते हैं जो हमारी तुम्हारी आंखें हैं वो हंस रही हैं हमें देख के नहीं हंस रही हैं। तो उसने ह्यूमन्स की क्वालिटी को आईज पर एनिमेट होगा, एनिमल की क्वालिटी कोई ऐसे ऑब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट पे भी, जरूरी नहीं नॉन लिविंग थिंग्स को वो क्वालिटी दे रहा है, वो किसी ऐसी चीज को वो क्वालिटी दे रहा है जिसकी वो क्वालिटी है ही नहीं और ना ही कभी हो सकती है। ठीक है, जरूरी नहीं है कि नॉन लिविंग थिंग को, आईज हमारी नॉन लिविंग थिंग नहीं है, कोई ऐसा ऑब्जेक्ट को वो हमारी क्वालिटी दे रहा है, ह्यूमन क्वालिटी दे रहा है जो ना तो उसकी है और ना ही कभी उसकी हो सकती है। आंखों की कभी स्माइलिंग क्वालिटी हो ही नहीं सकती। राइट, हियर आर वी सम एग्जांपल्स। उसके बाद हमारे पास आ जाता है एपोस्ट्रोफी है, हाइपरबोला है, ये सबसे लास्ट में लिखा हुआ है हाइपरबोला। अगर आप इसको कर दें, हाइपरबोला निकाल दें, इसके साथ है, ऊपर करें थोड़ा सा प्लीज, ये जो भी हैंडल कर रहे हैं। पर्सोनिफिकेशन के बाद हाइपरबोला है, एलिट्रेशन है। ओके ओके, स्टॉप एलिट्रेशन। अच्छा, उसके बाद आ जाती है हमारे पास, नो, मिसप्लेस हुई हुई है चीजें। ऊपर दें प्लीज, पर्सोनिफिकेशन के बाद जो भी है आप उस पर स्टॉप कर दें। ओके, और ऊपर करें प्लीज। पर्सोनिफिकेशन के बाद एक पोइम है, थ्री पॉइंट के बाद और ऊपर सही है।
फॉर एग्जाम्पल ओके हम पोइम पे आते हैं, आप प्लीज पोइम पे हाईलाइट कीजिए. तो हियर वी हैव अ पोइम, एक छोटी सी पोइम है हमारे पास. हम इसमें जो है ये डेफोडल्स का एक स्टैंजा है हमारे पास, और इसमें हम क्या करेंगे, हम इसमें अपने फिगर ऑफ स्पीचेस ढूंढेंगे कि किस तरह एक स्टैंजा में इतने सारे फिगर ऑफ स्पीचेस फिट आ जाते हैं. अब ये वर्ड्सवर्थ की पोइम है, आप लोगों ने पढ़ी भी होगी. वो कहता है आई वॉन्ट अ लोनली एज अ क्लाउड, कहता है मैंने बिल्कुल ऐसा पाया उसको जैसे कि एक क्लाउड होता है. अब ये डेफोडल्स की बात कर रहा है. आई वॉन्टेड, मैं अकेला घूम रहा था. वॉन्टेड होता है घूमना, रोमिंग, रहा था बिल्कुल लोनली एज अ क्लाउड, जैसे कि एक क्लाउड घूमता है. राइट अब ये एज अ का वर्ड यूज किया. राइट यू आर क्वाइट राइट. तो उसने कहा कि ये हमारे पास सिमिली आ गई, क्योंकि क्लाउड की क्वालिटी नहीं है इस तरह रोमिंग करना इधर उधर, उनका एक अपना ट्रैक है और अपने मखसूस वक्त निकलते हैं. तो उसने ये फर्स्ट लाइन में हमारे पास सिमिली आ जाती है. देयर इज नथिंग इनसाइड द सेकंड लाइन, दैट्स फ्लोट हाई ओवर वैली, इट्स वैलीज एंड हिल्स. ये वैलीज और हिल्स में इस तरह लहलहाते हैं, ये डेफोडिल्स की बात कर रहा है. अगर हम थर्ड पहुंचे तो कहते हैं व्हेन ऑल वंस आई सॉ अ क्राउड, जब मैंने सबको देखा. आई सॉ अ क्राउड, अब जो ये जो क्राउड है, अब ये डेफोडिल्स की बात कर रहा है. डेफोडिल्स को क्राउड बोल रहा है ना. उसने लाइक यूज किया, ना उसने एज यूज किया, उसने डायरेक्ट डेफोडिल्स को कह दिया आई सॉ. वो ये भी कह सकता था आई सॉ देम लाइक अ क्राउड, ठीक है. वो डेफोडल्स डायरेक्टली उनको कह रहा है कि ये क्राउड है. तो ये हमारे पास आ जाता है मेटाफर, कि क्राउड जो क्वालिटी है वो सिर्फ ह्यूमन बींग्स की क्वालिटी है, वो फूलों की, इनकी क्वालिटी नहीं है. सो क्राउड वर्ड इज अ मेटाफर. राइट राइट अक्सा. अ होस्ट ऑफ गोल्ड डेफोडल्स. नेक्स्ट है बिसाइड्स द लेक बीनीथ द ट्रीज फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज. अब वो कहता है कि डांसिंग इन द ब्रीज, के वो ठंडी हवा में डांस कर रहे थे. अब क्या डेफोडिल्स डांस करते हैं? बिल्कुल भी नहीं. अब ये उसने ह्यूमन क्वालिटी दे दी है फ्लावर्स को. फ्लर्ट्स तैर रहे हैं, नहीं फूल तैर सकते हैं, देयर इज नो इशू उनके लिए, ये यूज कर सकते हैं. तो देयर इज अ डांसिंग, कहते हैं डांसिंग इन द ब्रीज, तेज हवा में वो डांस कर रहे थे. तो ये हमारे पास आ जाता है पर्सोनिफिकेशन. तो हमने तीन चीजें इनमें ढूंढी हैं. छोटा सा स्टैंडा इसीलिए लिखा कि जो पढ़ा है उनमें ढूंढ लें. तो उसने कहा जो डांस है वो पर्सोनिफिकेशन है, और एज अ उसने सा अ क्राउड कर दिया तो मेटाफर हो गया. उसने एज अ का वर्ड यूज करके क्लाउड को मुशाबहत दे तो उसने सिमिली यूज करी. दैट्स ऑल अबाउट. नीचे चलते हैं, हमारे पास है एलिट्रेशन. नेक्स्ट पे चलते हैं. कहता है एलिट्रेशन एक ऐसा है कि एलिट्रेशन इज अ पोएटिक टेक्निक्स और लिटरेरी डिवाइसेस वेयर A series of words in a sentence have the same first consonant sound. कहता है कि अब कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम पोइट्री पढ़ते हैं, पोइट्री में ना आपने उर्दू में पढ़ा होगा तो हम काफिया रदीफ का होना बड़ा जरूरी है, बहुत जरूरी है, वरना पोइट्री आपकी पूरी की पूरी निगलेक्ट हो जाती है. कहता है इसी तरह जब हम इंग्लिश में पोइट्री करते हैं तो पोइट्री पढ़ते पढ़ते कभी ऐसा होता है हमारे से कि एक ही लफ्ज का ना साउंड निकल रहा होता है. एलिट्रेशन होता है कि रेपिटेशन ऑफ सेम साउंड. साउंड सेम है, जैसे सा साउंड आ रहा है तो एक लाइन में तीन बार सा साउंड आ जाएगा. तो रा साउंड आ रहा है तो रा तीन बार आ जाएगा. रेपिटेशन ऑफ बार बार साउंड होती है ना, वो बड़ा रिदम देती है, एक वो एक ऐसा रिदम दे देती है कि हमारे पास कहले म्यूजमेंट आ जाती है राइटर के पास, और जो पढ़ने वाला होता है उसमें उसके भी स्माइल आ जाती है. तो वो कहता है यस लाइक अ सॉन्ग, बिल्कुल वैसे ही. तो कहते हैं एलिट्रेशन इज अ रेपिटेशन ऑफ साउंड है. अगर हम ऊपर वाली लाइन शायद गुजर गई हमारे पास, तो वो कहता था कि बिसाइड द लेक बीनीथ द ट्रीज. अब बिसाइड ब साउंड आया, बिसाइड द लेक बीनीथ द ट्रीज, फिर ब साउंड आया. कहता है इस तरह जब दो बार ब साउंड आ गया तो क्या हो गया, एक रिदम हो गया हमारे पास, एक म्यूजिक सा प्रोड्यूस हो गया जो कि लोगों को exactly common sense is not common in a common people. exactly ये कितना satirical word है, ये इतना satirical word है, लेकिन क्या हो रहा है इससे हमें amusement आता है, अच्छा लगता है. seashells yes exactly ये भी इसकी example है. तो alliteration basically क्या होता है, हमारे पास भी example है. a good cook could cook as many cookies as a good cook who could cook cookies. पढ़ने में मुश्किल होता है, देखो कितना रिदम है इसमें, साउंड जो है वो बार बार आ रहा है, रिदम प्रोड्यूस कर रहा है. कभी कभी क्या होता है उस लाइन का मतलब इतना लेवल नहीं होता, पीछे एस्थेटिक मतलब नहीं निकलते, लेकिन क्या होता है कि उसके साउंड एलिट्रेशन उसको ऐसे खूबसूरती से कवर करती है कि वो जो स्टैंजा है, वो लाइन है, वो हमारी पोएट्री में बड़ी मिसफिट आ जाती है.
कभी कभी पोएट्री पढ़ते हैं उस लाइन का मतलब इतना खास नहीं होता, क्या होता है कि एलिट्रेशन उसको खूबसूरत बना के हमारी पोएट्री को अच्छा रिप्रेजेंट कर देती है। शीप शुड स्लीप इन अ शेड, साउंड बार बार आ रहा है, ठीक है। अब इस बात का अगर आप मतलब देखें तो इतना खास मतलब नहीं है, बट क्या है, ये साउंड की रेपिटेशन से हमारी पोएट्री में बड़ा सा म्यूजिक क्रिएट होना शुरू हो जाता है। आफ्टर दैट वी हैव एन एपोस्ट्रोफी। एपोस्ट्रोफी, व्हाट इज एन एपोस्ट्रोफी? तो कहते हैं एपोस्ट्रोफी इज अ फिगर ऑफ स्पीच इन विच अ पर्सन नॉट प्रेजेंट इज एड्रेस्ड, यस व्हाट यू सीक इज सीकिंग यू। ये रूमी का कोट है, बिल्कुल ये भी इसमें आ जाएगा। Apostrophe is a figure of speech. Yes, what is your question? Why not? चलें फिर इसको एंड पे कर लेते हैं। Apostrophe है, apostrophe is a figure of speech in which a person not present is addressed. अब वो कहता है कि apostrophe एक ऐसा figure of speech है जिसमें हम उस इंसान को quote करते हैं। अब हमें किसी ना किसी तरह तो amusement लानी है ना अपनी poetry में। कभी हमने हमने अब सब पहले resemblance वाले सारे पढ़े हैं। The only consonant sound. Sorry, I'm not getting your question. मुझे तो आईसा आसा ओनासा, यस एग्जैक्टली। हम अपने अगले पार्ट्स ऑफ स्पीच, फिगर ऑफ स्पीच की तरफ बढ़ते हैं। हमने अब तक पढ़े हैं वो रिजेम्बलेंस से रिलेटेड थे, कैसे एक चीज को दूसरी से कंपेयर करना है। कभी हम लाइक यूज कर देते, कभी एम्प्लीफिकेशन। अब एपोस्ट्रोफी में कहता है, एपोस्ट्रोफी भी उसी रिजेम्बलेंस में आ जाता है बिल्कुल। वो कहता है कि एपोस्ट्रोफी एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है कि हम ऐसी चीज को कोट करते हैं, उससे डायरेक्टली बात करते हैं जो प्रेजेंट नहीं है। अब अ पर्सन नॉट प्रेजेंट इज काइंड ऑफ अ डेफिनेशन, ये एक डेफिनेशन थी जो हमारी बुक में थी। आपको इसको भी डिटेल दूं तो बिल्कुल ऐसी है कि एब्स्ट्रैक्ट क्वालिटी जो है, एब्स्ट्रैक्ट क्वालिटी ऑफ इन ह्यूमन बींग्स, जो ऐसी चीजें जो ह्यूमंस नहीं है। पहले तो हम ह्यूमंस के बारे में पढ़ते आए ना, वो कहते हैं ऐसी चीजें जो ह्यूमंस नहीं है, ह्यूमंस ना हो, कुछ इनएनिमेट ऑब्जेक्ट हो, उनकी एब्स्ट्रैक्ट क्वालिटी जो है उसको, उससे बात करेगा राइटर और पोइट जो है, उसको हम एपोस्ट्रोफी बोलते हैं। अब उससे बात कैसे कर सकता है? चलो ये बात समझ में आती है कि ह्यूमन बीइंग है, उसकी क्वालिटी है, उसकी क्वालिटी क्या है, ऑनेस्टी है, ये है, लालच है, चलो ये इसकी क्वालिटी। अब वो कहते हैं नॉन लिविंग थिंग्स की क्वालिटी क्या हो सकती है, उनको वो एड्रेस करेगा और उस एड्रेस को वो बोलता है एपोस्ट्रोफी। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल लेते हैं, अब जो रात है हमारे पास, रात है, नाइट, तो नाइट की क्वालिटी क्या है? रात हमारे पास ह्यूमन नहीं है, इनएनिमेट में आ जाता है, ऑब्जेक्ट में आ जाता है, तो इसकी क्वालिटी क्या है हमारे पास? रात की खासियत क्या है? डार्कनेस। रात की क्वालिटी है डार्कनेस, राइट, क्वाइट राइट। तो रात की क्वालिटी डार्कनेस है। अब ये हमारे पास नॉन लिविंग थिंग था जिसकी क्वालिटी को वो, जिससे डायरेक्ट बात करेगा। डायरेक्ट बात करने का मतलब है कि जैसे पार्ट्स ऑफ, जैसे हमारे पास डायरेक्ट और इनडायरेक्ट होते हैं ना, इनडायरेक्ट में वो दैट लगा के, बिल्कुल दैट लगा के बात को, लेकिन डायरेक्ट स्पीच में क्या होता है कि कोमाज, इन्वर्टेड कोमाज में उसको डायरेक्ट जो है कोट करता है। ये साइलेंस भी कह सकते हैं, एग्जैक्टली कोट करता है। वो कहता है हेलो डार्कनेस माय फ्रेंड। अब इसने वर्ड यूज किया हेलो डार्कनेस माय ओल्ड फ्रेंड। अब डार्कनेस क्वालिटी है इनएनिमेट की, ऑब्जेक्ट की, और उसको कोट कर उसको बुला रहा है। अब रीडर यहाँ पे एक बार तो बैठ के सोचेगा कि ये, यहाँ तो ये बंदा पागल है क्या है, एटलीस्ट सोचेगा। तो उसको अटेंशन मिल रही है। अब इसका कुछ लोग मतलब निकालेंगे, ओ डार्कनेस, कहता है कि ओ शायद ये मेरी तन्हाई की बात कर रहा है। कुछ लोग ऐसा सोचेंगे, कुछ कहेंगे ये लोग की बात, कुछ और सोचेंगे। तो इसके बहुत सारे मतलब हो जाएंगे। क्या मिल रहा है हमें? यस ओ होली नाइट, बिल्कुल बिल्कुल सेम, दैट गुड। ओ कहता है ओ वेलकम ओ लाइफ। अब वेलकम ओ लाइफ उसने सेटिरिकल कह लें कि एक ऐसा यूज किया है कि मेरी जिंदगी खुशामद, खुशियों को कह रहा है खुशामद जो वापस आ गई है। ओ रोज हाउ स्वीट यू स्मेल। अब जो रोज है वो प्लांट है, इनएनिमेट में आ जाता है, ह्यूमन नहीं है, तो उसकी क्वालिटी है स्मेल करना, राइट। तो उसकी स्मेल को वो कोट कर रहा है, ओ रोज हाउ स्वीट स्मेल, राइट, ये उसको कोट करके कह रहा है। तो ये था इसका मतलब कि ऐसी चीजें जो ह्यूमंस नहीं है उनकी क्वालिटीज को कोट करके उनसे डायरेक्ट बात करेगा, तो हम इसको कहते हैं कि ये हमारे पास एपोस्ट्रोफी है। यस अरीज, व्हाट इज योर क्वेश्चन? मैम वी यूज एपोस्ट्रोफी टू शो द पोजीशन ऑफ समथिंग और सम पर्सन,
आप अपना स्ट्राइट कर दें, ऐसा ही हो सकता है. आई थिंक यू हैव एन इश्यूज, नेट इश्यूज. आई एम नॉट गेटिंग योर वॉइस. चले आगे चलते हैं अपने पढ़ लिया, पर्सोनिफिकेशन पढ़ ली, एपोस्ट्रोफी की आप लोगों को समझ आ गई होगी. यस, एपोस्ट्रोफी जो है बेटा ये और एपोस्ट्रोफी है. वो एपोस्ट्रोफी पोजेशन शो करती है और फिगर ऑफ स्पीच की एपोस्ट्रोफी और होती है. वो जो है वो हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच की, उसको उस कैटेगरी में हम लाते हैं. और ये फिगर ऑफ स्पीच है. पोइट्री में इन सब चीजों की उसकी जो है उस एपोस्ट्रोफी की जरूरत नहीं है. पोइट्री में एपोस्ट्रोफी और होती है. कोटेशन उसको ये बुलाता है. देखो ना, हेलो डार्कनेस. अब इसमें ऊपर कोमास लगा के माय ओल्ड फ्रेंड. तो जो है ना फिगर ऑफ स्पीच, वो जरा लिंग्विस्टिक डिवाइसेस से बड़ा दूर होते हैं. इनकी लिटरेचर की एक अपनी टर्म्स होती हैं, इनकी कैटेगरीज होती हैं, इनकी अपनी सोच है. तो इन्होंने एपोस्ट्रोफिक को और तरह लिया है. यस, इन्वेंशन जो कोटेशन होती है उनको मार्क कर दिया जाता है. तो शॉर्ट अब ठीक आ रही है आप लोगों को आवाज? जी मैम ठीक है. That's good. हमने सारे पढ़े अभी तक. रिजेम्बलेंस के पढ़े हैं. मेटाफर पढ़ा, रिजेम्बल कर रहा था विदाउट यूजिंग लाइक एंड एज. उसके बाद हमने पढ़ा सिमिली, पढ़ा जो कर रहा था हमारे पास लाइक और एज को, लाइक और एज के जरिए. उसके बाद पर्सोनिफिकेशन पढ़ा हमने कि ह्यूमन क्वालिटी को वो नॉन ऑब्जेक्ट को दे देता था, जो कि उसकी हो ही नहीं सकती, किसी भी तरह नहीं हो सकती. उसके बाद एपोस्ट्रोफी पढ़ा हमने कि वो जो है नॉन लिविंग थिंग है, ऑब्जेक्ट है, उनको जो है उनकी क्वालिटीज को हम वो कोट करके उनसे बात करता है कि ओ हेलो लिसन टू मी, ओ हेलो डार्कनेस. तो इस तरह एपोस्ट्रोफी. अब वो कहता है कि चलो कंट्रैक्शन, कहता है किस तरह एक चीज को राइटर दूसरी चीज से मुख्तलिफ करने के लिए क्या कुछ करता है. ये तो अब तक उसने सिमिलर करने के लिए बड़ा कुछ कर दिया. फिर कहता है चलो अब देखते हैं कि वो इन चीजों को मुख्तलिफ कैसे करता है. कंट्रास्ट, उसमें हमारे पास एंटीथेसिस आ जाता है, एपिग्राम आ जाता है और ऑक्सीमोरोन आ जाता है. इन चीजों में ज्यादा डिफरेंस तो नहीं है, बट क्या है, कुछ कुछ डिफरेंस है. अब एंटीथीसिस में क्या होता है? एंटीथीसिस कैन बी डिफाइंड एज अ फिगर ऑफ स्पीच इन्वॉल्विंग अ सीमिंग कंट्राडिक्शन ऑफ आइडिया, वर्ड्स, क्लॉज और सेंटेंस विद अ बैलेंस्ड ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर. एंड एंटीथीसिस मस्ट ऑलवेज कंटेन टू आइडियाज विद इन वन स्टेटमेंट. कहता है क्या होगा कभी कभी पोइट्री में, ऐसा होगा कि एक ही स्टेटमेंट होगी आपके दरमियान, लेकिन वो ग्रामेटिकली इतनी खूबसूरती से स्ट्रक्चर की हुई होगी कि उसके एक पार्ट में एक बात होगी और दूसरे पार्ट में बिल्कुल मुख्तलिफ बात कर देगा वो. राइट, दो बातें करेगा, एक ही आइडिया उसमें, उसने हमेशा दो आइडियाज रखेगा एक ही सेंटेंस में, दो आइडियाज होंगे, दो इतना खूबसूरती से ग्रामेटिकली उसको कंस्ट्रक्ट कर देगा कि पहला आइडिया दूसरे आइडिया से बिल्कुल ऑपोजिट होगा. कह लें कि उसको चैलेंज कर रहा होगा. लाइक मैनी, मैथ्यू ऑर्नेट का ये है एक कोट, मेनी आर कॉल्ड बट फ्यू आर चूज़न. कहता है बहुत सो को बुलाया गया, बीच में कोमा है, ये क्या बन गए, ये दो सेंटेंसेस होते हैं. मेनी आर कॉल्ड, बहुत सो को बुलाया गया बट फ्यू आर चूज़न, लेकिन चूज कुछ किया गया. अब मेनी और फ्यू बोथ आर जो है वो डिफरेंट ओपोजिट वर्ड्स हैं, तो इन ओपोजिट वर्ड्स ने इन दोनों स्टेटमेंट को बिल्कुल चेंज कर दिया है. लेकिन ये ग्रामेटिकली इतना खूबसूरत है, अब बट ने दोनों को बैलेंस कर दिया. अब ये ग्रामेटिकल ये बात की उसने कि ग्रामेटिकल इतना खूबसूरती से जो है अटैच्ड है कि एक ही बातें हैं, दो बातें हैं, दो आइडियाज हैं उनके पास, लेकिन एक आइडिया दूसरे से बहुत मुख्तलिफ है. कभी कभी पोइट्री में आपके पास ऐसे भी हो जाएगा. Given every man the ear but few the voice. बहुत सो को सुना गया लेकिन बहुत, लेकिन कम को जो है बोलने, इसका मतलब यह है कि बहुत सो को सुना गया लेकिन कम को जो है बोलने की ऑप्शन दिया गया. To err is human, to forgive is divine. Yes, quite right, Noor Fatima. Exactly, बिल्कुल इसी तरह. I think you are getting the words. तो वो कहता है कि antithesis क्या है, कभी कभी पोइट्री में पढ़ते पढ़ते ऐसा आ जाएगा कि एक ही लाइन में दो अल्फाज को इतनी खूबसूरती से, उन्होंने ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर भी उसमें खराबी नहीं होगी, उसको बैलेंस किया होगा कि एक बात दूसरी बात से बहुत मुख्तलिफ होगी.
all win complete, but one will win. Yes, yes, you can also put this example into antithesis. Okay, now you got this antithesis. सिंपल सी बात है, वो कहता है इसमें ज्यादा सटायर नहीं होगा, बस एक बात दूसरी बात की ओपोजिट होगी और उसको चैलेंज कर रही होगी. अब आगे जाते हैं, अब ये भी हमारे पास जो नेक्स्ट पढ़ेंगे एपिग्राम, तो ये भी कॉन्ट्राडिक्शन का ही है कि किस तरह एक चीज को दूसरी से डिफरेंट करने के लिए वो यूज करता है. लव इज एन आइडियल थिंग, मैरिज इज अ रियल थिंग. यस, यू कैन पुट इट टू एपिग्राम में क्या कहता है, वो कहता है चलो वो तो बड़ा नॉर्मल सा ग्रामेटिकली स्ट्रक्चर किया हुआ था और उसमें ज्यादा सटायर नहीं होता, बस पहली बात दूसरी बात के थोड़ा हो जाती है, लेकिन ग्रामर ग्रामेटिकली इसको इतना खूबसूरती से बता दिया जाता है कि फील नहीं होता बिल्कुल. अब कहता है एपिग्राम में, एन एपिग्राम इज अ ब्रीफ इंटरेस्टिंग मेमोरेबल एंड समटाइम्स सरप्राइजिंग और सटायरिकल स्टेटमेंट. कहता है ये भी बिल्कुल उसी तरह है, दो स्टेटमेंट हमारे पास होंगी लेकिन लेकिन क्या है ये इतनी सटायरिकल स्टेटमेंट होंगी. वो कहते हैं ना चुभने वाली बातें करता है पोएट, चुभने वाली बातें. अगला बंदा चुपचाप रीडर पढ़ रहा है उसको ऐसे पिंचिंग नोट्स देगा कि वो बोले तुम मुझ लोगों मुझ पे क्रिटिसिज्म करो. अब जैसे एरिस्टोटल जो है बड़ा रियलिस्ट था, बड़ा रियलिस्ट था तो वो प्लेटो का स्टूडेंट, लेकिन वो इतना रियलिस्ट था कि जो उसने बातें लिखी हैं अपनी पॉलिटिक्स में और इसके अलावा जो उसने बुक्स लिखी हैं वो इतनी चुभने वाली हैं, बात ठीक है लेकिन इतनी चुभने वाली है कि लोगों ने उस पर क्रिटिसिज्म किया है. अब जब लोगों ने उस पर क्रिटिसिज्म किया, इतने लोगों ने, क्या हुआ उसकी जो है रेटिंग हाई हुई, आज तक हम उसको पढ़ रहे हैं. तो यही चाहता है हर राइटर कि चलो अच्छा वाह तो जिन लोगों ने मेरी करना है करो, लेकिन क्रिटिसिज्म भी अगर करना है तो आ जाओ. जॉन की चुभने वाली बातें वो करता है. एग्जैक्टली मंटू, नॉट मिंटू, मंटू और जॉन साहब. मंटू तो कुछ ज्यादा ही सटायरिकल है, दिल ही टूट जाता है उसको एक बार तो पढ़ के. पेशेंस इज बेटर बट इट हैज अ स्वीट फ्रूट. यस, लेकिन ये आएगा पहले वाले में, ये जो आपने एग्जाम्पल दी है ये हमारे पास एंथीसिस आएगा. ये इतनी सटायरिकल नहीं थी, हजम हो सकती है, लेकिन एपिग्राम जो बात करता है ना वो तो हजम ही नहीं होती जल्दी. वो कहता है कि इफ वी डोंट एंड वॉर, वॉर विल एंड अस. अब ये जॉर्ज वेल्स ने लिखा है, वो कहता है कि अगर तुम लोगों ने वॉर खत्म ना की तो वॉर तुम्हें खत्म कर देगी. अब देखें ये भी बिल्कुल उसी तरह दो सेंटेंस है, दो आइडियाज है, लेकिन जो पहला आइडिया है उसी को, उसी के सेंस को पकड़ के दूसरे आइडिया में उसने सटायर कर दिया. उसने कोई ना कोई इतनी बुरी तनकीद की है कि पहले आइडिया से ही बंदे को खौफ आना शुरू है कि नहीं ये कर लेना चाहिए. तो कहता है कि ये बड़ा सटायरिकल होता है, कुत्ता है, बहुत है. आई एम नॉट यंग इनफ टू नो एवरीथिंग, यू कैन से दैट, लेकिन ये इतना सटायरिकल नहीं है. ठीक है, लेकिन इतना सटायरिकल नहीं है जितना एपिग्राम सटायरिकल होता है. तो नेक्स्ट को लेते हैं, इट इज बेटर टू लाइट अ कैंडल देन कर्स द डार्कनेस. इससे बेहतर है कि आप जो है मोमबत्ती को जला लें इससे पहले कि जो डार्कनेस है आपको लानत दे, आप पे जुल्म करे. अब ये देखो कितना सटायरिकल है, पहले आइडिया जो हमारे पास एंटीथीसिस था ना, पहला आइडिया दूसरे से बड़ा मुख्तलिफ होता था, लेकिन ये पहला आइडिया दूसरे के साथ जुड़ा हुआ होता है और इतना बुरी तरीके से जुड़ा है कि वो तनकीद करता है. कभी वो अभी यहाँ किसको तनकीद करे, डार्कनेस को, कि डार्कनेस तुम्हें लानत मलानत कर सकती है, तुम जल्दी से कैंडल चला दो. अब इसके बहुत सारे मतलब निकलते हैं, ये रोजवेल्ट ने बोला. अब दूसरा कहता है आई एम स्टार्टिंग विद द मैन इन द मिरर, कहता है मैं शुरू करूंगा. अब शुरू कुछ भी कर सकता है, अच्छाई कर सकता है, बुराई कर सकता है, बदला कर सकता है. कहता है मैं शुरू करता हूँ मैन इन द मिरर. माइकल जैक्सन कहता है कि शीशे में इंसान से मैं शुरू करता हूँ. तो वो कहता है देखो पहला आइडिया दूसरे आइडिया से जुड़ा हुआ है, कहीं ना कहीं इतना जुड़ा हुआ है, पॉजिटिव वे में भी नेगेटिव वे में भी ऐसे जुड़ा हुआ है. या तो वो सटायर कर देगा लोगों को, या तो वो सटायरिकल अटैक करेगा चीज पे, नॉन ऑब्जेक्ट पे, या वो सटायरिकल अटैक कर रहा है खुद पे कर रहा है. अब वो कह रहा है मैन इन द मिरर के जो आदमी है शीशे के अंदर से शुरू करूंगा, इसका मतलब वो आदमी खराब था पहले, वो आदमी खराब था तो उससे शुरू करके वो चीजें ठीक करेगा ना. माइकल जैक्सन का मतलब यही था कि चीजें ठीक करना शुरू करूंगा, अपने अंदर एक्शन लाना शुरू करूंगा. राइट, आई थिंक यू गॉट इट. एपिग्राम, हमारे पास कितना टाइम बच गया है, हमने क्या क्या पढ़ लिया. वो कहता है अच्छा कंट्रैक्शन का एक और पढ़ लेते हैं, कंट्रैक्शन एक और पढ़ लेते हैं. कहता है हमने कंट्रास्ट किया कि किस तरह एक चीज को दूसरी से, अब ये एक चीज को दूसरी से मुख्तलिफ ही कर रहा है. वार को बोल रहा है वार खत्म करो फौरन, नहीं तो ये वार हमें खत्म कर देगी. एक काइंड का
कंट्रक्शन है, एक चीज को दूसरे से दूर करने की कोशिश कर रहा है. एपिग्राम पढ़ लिया हमने, इसमें हमने पढ़ लिया इट्स एंटीथीसिस. पढ़ अब कहता है एक और है, इसमें एक और है ऑक्सीमोरॉन. मैंने ही उल्टे पुल्टे लिखे हुए हैं. अच्छा ऑक्सीमोरॉन है प्लीज, ये आई थिंक इनकी अरेंजमेंट ठीक नहीं है. ऑक्सीमोरॉन की तरफ चलते हैं. ऑक्सीमोरॉन भी इसी का पार्ट है, हमने जो पहले कंट्रक्शन बनाई है बेस करती हैं चीजें. तो कहता है हाँ और एक और चीज है जो एक चीज को दूसरी चीज से मुख्तलिफ करती है कुछ इस तरह. एन ऑक्सीमोरॉन इज अ फिगर ऑफ स्पीच, इट्स 12 पार्ट 12 पॉइंट. कम टू द 12 पॉइंट. हु इज स्क्रॉलिंग, कम टू द 10 पॉइंट 12 पॉइंट. आपके पास एक ही पीडीएफ है, चलें आप उसी को कीजिए, हम उसी को कंटिन्यू करते हैं. एपिग्राम के आगे करें, स्क्रॉलिंग. एपिग्राम के आगे, ओके एपिग्राम के आगे हमारे पास है मेटोनिमी. टोनिमी क्या होता है? अब हमने ये पढ़ा, कंट्रक्शन वाले दो पढ़ लिए, एक और है वो आई थिंक पीडीएफ नहीं है, चले हम उसको कल ऐड कर लेंगे, समझ तो आप लोगों को आ गई है. तीसरा हमने कहा था एसोसिएशन. कहते हैं या तो वो एक चीज को दूसरी से अलग कर देगा, या वो एक चीज को दूसरी से रिजेंबल कर देगा, या ऐसा होगा कि एक चीज उसकी मलकियत शो करेगी, अपने आप से एसोसिएशन करेगा, चीजों से एसोसिएशन कर देगा चीजों की, एक रिजेंबल करती हैं चीजें. तो कहता है ऐसा होगा. उनमें सबसे पहले कहते हैं हमारे पास होती है मेटोनिमी. Metonymy is a figure of speech in which a thing or concept is not called by its own name but by the name of something intimately associated with that thing or concept. कहते हैं metonymy में क्या होता है हमारे पास, हम directly किसी को भी नाम लेके नहीं बुलाएंगे. जैसे हम लिखा ओ डार्कनेस, नाम ले रहा था, चाहे directly indirectly क्या उनका था, लेकिन कहता है कि हम कुछ ऐसे वर्ड्स इस्तेमाल करेंगे कि जिनके बोलते ही लोगों के फौरन दिमाग में उसकी आधी से ज्यादा कहानी आ जाएगी. इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग कि पोएट ये नहीं कह रहा कि ओ द पावर ऑफ द किंग आई हैव, नो वो कोई ऐसा अल्फाज इस्तेमाल. अब जैसे मैंने शुरू में इंट्रोडक्शन देते हुए कहा कि लिटरेचर गेव मी अ क्राउन ऑफ पोजिशन, अब मैंने क्राउन का वर्ड यूज करके बता दिया कि मेरी चारों सेमेस्टर में पोजिशन थी, लाइक काइंड ऑफ मैंने इस तरह बता दिया, मैंने उतनी डिटेल में नहीं गई. तो इसी तरह कहता है कि टोनिमी एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है, एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि कोई भी चीज उसको उसके नाम से नहीं बुलाएगा. ओ डार्कनेस नहीं बोलेगा, ओ हेलन नहीं बोलेगा, कुछ नहीं बोलेगा, ऐसा लफ्ज एक ऐसा नेम और एक समथिंग चीज इस्तेमाल करेगा कि जो आधी से ज्यादा कहानी उसके अंदर ही छुपी हुई होगी, जो चीज उससे मुंसलिक है. एग्जाम्पल में चलते हैं, वो कहते हैं क्राउन. यस बट इट्स अ काइंड ऑफ एग्जेजुरेशन, इट्स अ काइंड ऑफ हाइपरबोला, ये इसमें नहीं आएगा. वो कहते हैं ऐसा लव. अब यू क्राउन, क्राउन बोला है तो सबसे पहले माइंड में क्या चीज आ गई आपके लोगों, सबसे पहले आएगा बादशाह होगा, बादशाह की रानी होगी, अच्छा उनकी फौज होगी, फौरन फौरन चीजें ये आनी शुरू हो जाएंगी आपके माइंड में, ये चीजें आनी शुरू. कहता है बिल्कुल, अब वो यही कहेगा. अगर मैं एग्जाम्पल करूं, मैं कहती हूँ आई विल नेवर गिव अप माई क्राउन. अब मैंने ये नहीं कहा कि मैं अपना ताज अपने माँ बाप और बाओ अजदाद का जो हमारे पास है वो नहीं छोड़ूंगी. मैंने डायरेक्ट ये बोल दिया आई विल नॉट गिव माई क्राउन. अब क्राउन से आप लोग खुद ही समझ गए हैं कि जरूर तख्त और ताज की कोई मालिक शहजादी होगी, सॉर्ट ऑफ. तो इस तरह कोई ऐसा लफ्ज जो पीछे की कहानी को वैसे ही रीडर के माइंड में डाल दे. इंटरेस्टिंगली ऑल लिसनर ब्रेन वर्किंग ऑर्गन, नो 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 ब्रेन इज नॉट, ये तो नहीं आता, कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, इंटरेस्टिंग ही नहीं आ रहा. द पेन इज माइटर देन द स्वॉर्ड, ये एग्जेजरेशन में आ जाएगा. कैटल, नो कैटल क्या कैटल, हाँ कैटल शी हैड अ कैटल, नो कोई ऐसा हो इंटरेस्टिंग सा. अब आगे पढ़ते हैं तो आपको अंदाजा हो जाएगा. यस व्हाइट हाउस, यस एग्जैक्टली व्हाइट हाउस अगर आप वर्ड यूज कर रहे हैं तो फौरन हमारे दरमियान इसके पीछे का बैकग्राउंड जो है वो पता चल जाएगा. नो कैटल इज बॉइलिंग, आम चीजें नहीं हमने इस्तेमाल करनी बिल्कुल भी नहीं, रीडर को बोर नहीं करना. शेक्सपियर, शेक्सपियर इज द नेम ऑफ अ पर्सन. शेक्सपियर अगर हम ये कहते हैं द सोनेट्स,
तो फौरन दिमाग में सबसे लव सोनेट्स अगर बोलते हैं, लव सोनेट बोल दो, शेक्सपियर ना बोलो, उसने कहा कि मैं नाम से नहीं बुलाऊंगा, उन चीजों से जुड़ी हुई ऐसी चीजों का नाम ले दूंगा कि बंदों के दिमाग में खुद ही उसकी पूरी स्टोरी आ जाएगी, राइट। अगर हाँ, यहाँ किसी ने बोला कि लाइब्रेरी, लाइब्रेरी इट्स अ गुड, इससे भी कर सकते हैं हम, अपनी एग्जाम्पल्स पे चलते हैं। द क्राउन, क्राउन का मतलब यहाँ है द पावर ऑफ अ किंग। अब उसने अगर क्राउन ही इस्तेमाल कर दिया है ना, तो इट्स एनफ, इट्स एनफ। तो द पावर ऑफ अ किंग। अब वो बोलता है डिश। If I am saying I am doing a dinner with someone special, with my mama or with my papa, तो मेरे बाबा मुझे कहते हैं कि have you finished your plate? अब मेरे बाबा ने ये नहीं कहा have you finished your food, have you finished your order? तो मेरे बाबा ने कहा have you finished your plate? तो ये देखो ना, अब प्लेट के मतलब से मुझे फौरन समझ आ गया कि प्लेट में जो पड़ा हुआ फूड है जरूर वो उसकी बात कर रहे होंगे, जाहिर खाली प्लेट तो कोई फिनिश नहीं कर सकता। तो कहता है sort of words जो हम इस्तेमाल करें और उनके पीछे की कहानी खुद ब खुद ही खुल जाए और राइटर को इतनी मेहनत ना करनी पड़े, तो हम उसको मेटोनिमी में ले आते हैं। स्वॉर्ड, यहाँ किसी ने पहले भी शायद स्वॉर्ड को कोट किया, तो है हॉरिबल, हॉरिबल नहीं कोई स्पेशल, हॉरिबल रिलेटेड, हॉरिबल से रिलेटेड कोई ऐसा हाउस, हॉन्टेड, हॉन्टेड हाउस कर ले, हैरी पॉटर नो, इट्स अ नेम ऑफ अ पर्सन, इट्स अ नेम ऑफ अ पर्सन। वैसे गुड एफर्ट आप लोग चूज कर रहे हैं और चीजों को ढूंढ रहे हैं, दैट्स वेरी ग्रेट। या गॉथिक, लाइक गॉथिक, गॉथिक नॉवल अगर बोला जाता है, गॉथिक नॉवल बोला जाता है तो फौरन दिमाग में क्या आ जाता है, सारी आधी से ज्यादा स्टोरीज आने लग जाती है। हम अपनी एग्जांपल्स को देखते हैं, वो कहता है हॉलीवुड अगर कह दिया तो हॉलीवुड से फॉरेन माइंड में आ जाता है कि हॉलीवुड सिनेमा, यूएस में जितने भी सिनेमा हैं, जितने भी सिनेमा हैं वो सब हमारे माइंड में आ जाएंगे। तो क्या है, आधी से राइटर को एफर्ट, मेन मकसद क्या है ये सब करने का, क्यों इतना खप्पर है राइटर को, कहता है कि ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े, दो लफ्ज ऐसे, एक लफ्ज ऐसा लिख दूं कि आधे से ज्यादा दिमाग खुद लग रहा है। जब रीडर अपना दिमाग भी खुद लगाता है ना, तो उसको कौन सा रहा प्रेसिडेंट हाउस, यस प्रेसिडेंट हाउस है तो वो दुनिया के कोई भी प्रेसिडेंट हाउस हो सकता है, लेकिन सबसे पहले हमारे दिमाग में हमारा अपना आएगा। तो ये है रीडर रिस्पॉन्स, यही राइटर चाहता है कि मैं एक लफ्ज बोलूं और रीडर जो है खुद से अपना दिमाग लड़ाएं, उनको ठीक ना लगे तो मुझ पर तनकीद करें, ये उसको मिल रही है और यही हमारा असल मकसद होता है पोएट का। ठीक है, आई थिंक यू गॉट मेटोनिमी। नो मिस्टर चिप्स नहीं, नो गाइस मिस्टर चिप्स नहीं, कोई ऐसी चीज की क्वालिटी हो, बॉलीवुड, यस बॉलीवुड एग्जैक्टली। तो यू गॉट इट, आप लोगों को समझ आ गया है मेटोनिमी? यस मैम। Pentagon, what is this Pentagon? Okay, nice effort, very nice effort कर रहे हैं आप लोग, करीब करीब बहुत सारे लोग पहुंच चुके हैं। Snackdy, अब ये word है Snackdy, नीचे कीजिए जो भी हैं इनके, yes Snackdy, ये word जो है mostly लोग इसको गलत पढ़ते हैं, साइना कोडी पढ़ते हैं, लेकिन ये है Snackdy। British accent में भी इसको yes black hole, you can put it black hole, but there are lots of black hole in our here, so Snackdy पे चलते हैं। I hope वो समझ आ गया है, time कम है हमारे पास, बल्कि Snackdy बड़ा है। How much time we have? I think खत्म हो गया हमारा time, detail में ज़्यादा चलेंगे। अब कोई किसी का कोई question हो तो वो मुझे बताए, कोई ऐसी चीज जो आप बीच में रह गई है तो आप type कर दें, हम अपने lecture को okay, 2 minutes are left, so हम revise करते हैं, which is more important thing. तो सबसे पहले वो कहता है कि figure of speech की हम बात कर रहे थे, क्या होते हैं figure of speech? वो कहता है देखो कोई भी चीज अगर in the form of prose लिखी हुई है, तो अगर उसी चीज में हम ऐसी creation लाते हैं, ऐसी, अब ये जो सब हमने पढ़ी ये सब techniques थी, the phrase hired hand can be used to refer to workers, ये हम आगे पढ़ेंगे, ये अभी हमने पढ़ा नहीं है जो आपने हमें question कर दिया। तो हम इसको रिवाइज करते हैं, फिगर ऑफ स्पीच क्यों यूज किए जाते हैं? वो कहता है फिगर ऑफ स्पीच यूज किए ही इसलिए जाते हैं ताकि हम रीडर अटेंशन ले सकें। पोएट का काम ही रीडर की अटेंशन लेना, अगर कोई पोएट्री करता है, आई एम अ पोएट माई सेल्फ, मैं भी पोएट्री करती हूँ, तो मेरा ये होता है कि अगर कोई सटायर भी करता है मुझे तो मुझे अच्छा लगता है, अगर कोई क्रिटिसिज्म भी करता है, बहुत सारे लोग करते भी हैं, तो मुझे अच्छा लगता है। वो कहते हैं नहीं, इफ आई एम राइटिंग ऑन अ मैन एंड वुमन
नीश, तो लोग बड़ा कमेंट करते हैं कि नहीं लड़का लड़की ऐसे नहीं, मर्द औरत ऐसे नहीं, तो मुझे अच्छा लगता है, क्या है कि मेरी मुझे अटेंशन मिल रही है, नेगेटिव भी सही बट अटेंशन मिल रही है। लोग सोचते तो हैं इस बारे में कि इस लड़की ने लिखा है ऐसा है तो ऐसा क्यों है, अच्छे तो बहुत से कमेंट्स आते हैं, कुछ नेगेटिव भी आ जाते हैं। सो सॉर्ट ऑफ फिगर ऑफ स्पीचेस का भी यही मकसद होता है कि कुछ ऐसी अब जो हमने डिवाइसेस पढ़ी हैं ये सब डिवाइसेस हैं, और यस क्रिटिसिज्म में ज्यादा सीखने को मिलता है एग्जैक्टली। तो वो कहता है इसीलिए हम फिगर ऑफ स्पीच को यूज करते हैं, कहता है चलो मैंने तो ये कह दिया एक आइडिया को आप ऑक्सिलरी उसको एक लैविशनेस देने के लिए, स्टाइल देने के लिए, खूबसूरती देने के लिए, काम बात को खूबसूरत करने के लिए हमने बहुत सारी अजीबोगरीब डिवाइसेस पढ़ी हैं, ठीक है कुछ मिलती थी इंसानों से कुछ नहीं मिलती थी, लेकिन क्या है कि हमें रीडर रिस्पॉन्स मिल रहा है उससे। कहता है कि देखो आगे क्लासिफिकेशन को रिवाइज करते हैं, वो कहते हैं क्लासिफिकेशन में कहता है पोइट्री जब भी क्रिएट होगी तो चार ही मतलब हो सकते हैं, चार ही बुनियादों पे इनकी फिगर ऑफ स्पीच रखी जा सकती हैं, या तो पोएट करेगा एक चीज को दूसरी से अलहदा कर देगा, अगर लव पोएट्री लिख रहा है, अगर वो सॉर्ट ऑफ पॉलिटिकल साइड पे जाके लिख रहा है, कुछ भी कर रहा है, एक चीज को दूसरी से या तो वो मिला देगा, दूसरी कहता है बेस ये है, ये एक चीज को दूसरी से कहता है नहीं ये ऐसी नहीं है बिल्कुल, ये बिल्कुल ऐसी नहीं है, तो तीसरी क्या आ जाएगी एसोसिएशन, या तो वो किसी चीज को किसी से मिला देगा या क्या है कंस्ट्रक्शन बताएगा, व्हाट्स योर क्वेश्चन, कंस्ट्रक्शन बताएगा कि ये चीज पीक पे जा रही है पोएट्री, इस टाइम चीजें सॉर्ट आउट हो रही है, चीजें डाउन, कहते हैं बस यही चीजें हो सकती हैं, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। तो हमने पहली कैटेगरी पढ़ी रिजेम्बलेंस की, तो रिजेम्बलेंस की कैटेगरी में हमने तीन चार चीजें पढ़ ली, सिमिली, मेटाफर, पर्सोनिफिकेशन, एपोस्ट्रोफी, हाइपरबोला हम आगे पढ़ लेंगे, देयर इज नो इश्यू, तो ये चीजें पढ़ी हैं। फिर कंट्रैक्शन की, सिमिली में हमने रिजेम्बलेंस कैसे पढ़ा, कैसे कैसे रिजेम्बल हो सकता है, कैसे देखो या तो किसी चीज को उस जैसा कह दो, जैसे स्टार को ह्यूमन को मून से रेफर कर दो और कह दो ही इज लाइक अ मून, ठीक है, लाइक और एज अगर यूज कर देते हो तो क्या है ये हम सिमिली कैटेगरी में, कहते हैं अगर आप लाइक और एज यूज नहीं करते हो तो क्या है वो मेटाफर की कैटेगरी में चला जाता है, कहते हैं अगर ये भी पर्सोनिफिकेशन कहता है कि अगर आप क्वालिटी जो है यस ही इज ब्रेव लाइक लाइन एग्जैक्टली ये हमारे पास सिमिली में चला जाता है। तो कहता है पर्सोनिफिकेशन में क्या होता है हमारे दे देते हैं जो ह्यूमन की क्वालिटी होती है, ऐसी क्वालिटी जो उसकी ना तो है ना तो कभी हो सकती है, तो हम उसको वो अवॉर्ड कर देते हैं, he is lying, yes, a metaphor. उसको अवॉर्ड कर देते हैं हम, तो हम उसको personification, ये भी रिजेम्बल ही हो रही है एक तरह की personification में, जैसे उसने कहा her eyes are not smiling at us, आपकी आंखें हम पे हंस नहीं रही हैं, अब आंखों का काम नहीं है हंसना, metonymy are the words which are used as symbolically. Yes, ये बिल्कुल सब सिंबलिज्म में ही आ जाता है, एग्जैक्टली सिंबलिज्म ही है ना, द क्लास वॉज अ ज़ू अगर है हमारे पास तो क्या है कि हम सिंबलाइज करें कि हमारी सारी क्लास जो है जाहिलों की है, राइट right? ये सिंबलिज्म में आ जाता है, इसीलिए जो है पोएट्री में सिंबलिज्म अलग पढ़ा जाता है कि लफ्जों के मतलब ही और निकल रहे होते हैं, वो अपनी पोएट्री को खूबसूरत बनाने के चक्करों में ऐसी चीजें इस्तेमाल कर जाता है, फिर बंदे को क्रिटिकल अप्रिसिएशन करनी पड़ती है अलग और उसको जो है उसकी सिंबलिज्म अलग करना पड़ता है, ये सब चीजें अलग करनी पड़ती है। तो सिंबलिज्म में और एपोस्ट्रोफी हमने पढ़ लिया, एपोस्ट्रोफी में क्या होता है कि ऑब्जेक्ट है, नॉन लिविंग थिंग है, इन एनिमेट प्लांट्स है, एनिमल है, उसको ऐसी क्वालिटी, उसी की क्वालिटी को है वो एड्रेस करता है, जो कि ह्यूमन की क्वालिटी को नहीं, उस चीज की क्वालिटी को, वो नॉन लिविंग थिंग की क्वालिटी को एड्रेस करके उनसे बात करता है और इनडायरेक्टली लोगों को जो है उसके बहुत सारे मतलब दे देता है, वो हमारे एपोस्ट्रोफी में चले जाते हैं। जैसे हमारे पास था नॉन ऑब्जेक्ट ही है, ये भी हमारे पास नाइट, तो नाइट की क्वालिटी थी डार्कनेस, तो उसने डार्कनेस को कहा हेलो डार्कनेस माई ओल्ड फ्रेंड, अब डार्कनेस को कोट करके बात का मतलब कुछ और है यहाँ पे, सिर्फ खूबसूरती लाने के लिए उसने हेलो डार्कनेस कह दिया और हमारे पास ये एपोस्ट्रोफी था, मतलब ये है कि वो अपनी पुरानी, शायद वो पहले बहुत तन्हा, वो कहते हैं ना कि बड़ा उदास शायर होगा, तो बुक ने किस, कौन सी बुक ने पूछ रही है आप सना, तो वो कहते हैं एपोस्ट्रोफी हम मैम फर्स्ट लेक्चर में ना मैम बिल्कुल नहीं आती है शायद नेट इश्यूज है हमारे पास, मैम फर्स्ट लेक्चर में मैम बुक का नाम बताया था रन एंड मार्टिन, तो वो उन्होंने मुझे डायरेक्ट मैसेज,
हमने एंटीथीसिस में क्या सीखा कि एक ही लाइन होगी और उसको ग्रामेटिकली इतना खूबसूरती से उसने सेपरेट कर दिया, उसमें दो सेंटेंस होंगे, ज्यादा सेटेरिकल नहीं होंगे, बस एक स्टेटमेंट दूसरी से बिल्कुल उलट होगी, ये हमारे पास एंटीथीसिस होती है। लेकिन इतने सेटेरिकल हैं कि एक जो पहली लाइन में वो यूज कर रहा है दूसरी लाइन उसी को लेके उस पर सेटायर करे, उस पर क्रिटिसिज्म छोड़ा नहीं है। उसमें तो दोनों मुख्तलिफ थे ना, एक बात तो दूसरी मतलब बिल्कुल ऊपर नीचे हो जाती थी, लेकिन बट क्या करता था ग्रामेटिकली उनको इतना सॉफ्ट वो एक म्यूजिक दे देता था कि हमें इतना पता नहीं चलता था, एक्सेप्टेबल। यहाँ पे है क्रिटिसिज्म हो जाता है, इंटरेस्टिंग सरप्राइज कर देता है रीडर को, सेटायरिकल स्टेटमेंट हो जाती है, ठीक है, थोड़ा तल्ख हो जाता है, यू कैन से दैट। उसके बाद हमने मेटोनमी पढ़ी, मेटोनमी में वो कहता है कि एक ही लफ्ज इस्तेमाल करूंगा, ज्यादा नहीं मैं बोलूंगा, इज ऑन द दैट, ऐसे में जैसे बच्चे लगा ऐसे ऐसे कराते हैं, तो कहते हैं ऐसे नहीं करूंगा, एक लफ्ज बोलूंगा आधा वो खुद बूझेंगे, हाँ? वो कहता है इससे क्या होगा, मुझे रीडर अटेंशन मिलेगी, रीडर उसको बार बार पढ़ेगा, कभी उसके फेस पे स्माइल आ जाएगी, कभी वो उसके फेस पे एक्सप्रेशन जो होते हैं ये भी एक रीडर रिस्पॉन्स होता है पोइट के लिए। तो इन सब चक्करों में वो हर एक जो है वो यूज करता है। दिस इज ऑल अबाउट आवर टॉपिक टूडे, हम बाकी का बाद में पढ़ लेंगे, डिटेल में जाने के चक्करों में हमने जरा थोड़ा पढ़ लिया। चले इट्स ओके, आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं, बुक का मैंने अभी सुना बुक आप कोई भी यूज कर सकते हैं, देयर इज नो इश्यू। और बाकी थैंक यू सो मच, लेक्चर इज इंटरेस्टिंग क्योंकि ये चीजें बड़ी खूबसूरत हैं, इनको पढ़ने में ही मजा आता है।